भारत का सबसे फेमस डॉग ब्रीड जो सबसे ज्यादा परेशानी में, मैं बात कर रहा हूँ लेब्राडोर रिट्रीवर की, जिसे अपने बाबू सोना करके उसे घर में रख के उसे कोलेस्ट्रॉल हाई कर दिया, उसका वेट हाई कर दिया, जो अपने घुटनों के बल पे चल नहीं पाता है, जिसके घुटनों में हमेशा दर्द रहता है, जो वॉक पे नहीं जाता। आप सोचते हो आपका डॉग लेजी है, आपका डॉग काम नहीं करता, लेकिन रियलिटी ये है लेब्राडोर रिट्रीवर एक फिट डॉग है जो पहले मछली पकड़ता था मछुआरों के साथ, पानी में तैर तैर के सामान को खींच के लाता था, जाल को खींच के लाता था, मछली को पकड़ता था। आपने उसे अभी क्या बना कर रख दिया है? एक घर का आलसी कुत्ता जो घर में पड़ा रहता है, चुपचाप खाता रहता है, किसी काम का नहीं, बस आपको खुशी करने के लिए हुलू लुलू करता रहेगा। क्या कर रहे हो आप?